हेलो एवरीवन, क्या आप सोच सकते हैं कि रेन वाटर्स में भी विटामिन हो सकता है? यस, रेन वाटर में विटामिन होता है। और जब रेन होती है और रेन वाटर हवा में होता हुआ अर्थ पे आता है तो हवा में प्रेजेंट माइक्रोब्स एक विटामिन का प्रोडक्शन करते हैं, बनाते हैं, और वो विटामिन है विटामिन B12। तो रेन वाटर इज रिच ऑफ विटामिन B12। जानते थे? नहीं ना? थैंक यू।